बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खराटे भी एक बीमारी है। जब मरीज़ गहरी नींद में सोते हैं तो बहुत ऊंची आवाज़ में खराटे आते हैं। ऐसे खराटों वाले मरीज़ के कमरे में कोई दूसरा आदमी आराम नहीं कर सकता, सो नहीं सकता। खराटों के शोर में सोना मुश्किल हो जाता है। होम्योपैथिक तरीका इलाज में खराटों का इलाज बहुत आसान है और मरीज़ों के जो खराटे रात को नींद में आते हैं वो ठीक हो जाते हैं। इसका इलाज ये है कि मरीज़ को मेडोरिनम 1 ताकत में 1000 ताकत में एक खुराक हर 7 दिन के वक्फे से दी जाए, यानी हर 7 दिन बाद मेडोरिनम 1 की एक खुराक दी जाए और इसके साथ कलकेरिया आयोडाइड 30 ताकत में सुबह दोपहर शाम मरीज़ को 5-5 कतरे पानी में मिलाकर दिए जाएं। तो चंद दिन के इस्तेमाल से खराटे ठीक हो जाते हैं और मरीज़ आराम की नींद सोते हैं और खराटे ठीक हो जाते हैं। तो इन दोनों अद्वियात को इस्तेमाल करें, इससे खराटे ठीक हो जाते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।